हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कासमधु सिरप के बारे में, जो कि खांसी की प्रॉब्लम के लिए, ब्रोंकाइटिस की खांसी की प्रॉब्लम के लिए काफ़ी जानी मानी सिरप है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कासमधु के बारे में। कासमधु किस इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ है, इसमें क्या कॉम्बिनेशन है और इसके यूज़ करने के क्या फ़ायदे हैं और आप इसे किस पर्पज़ में यूज़ करते हैं कि आपको फ़ायदा मिले, और इसका डोज और इस्तेमाल करने का तरीका के बारे में, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं कासमधु, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। अगर हम बात करें इसकी कौन कौन सी ml की पैकिंग में आती है, तो 100 ml, 200 ml और 500 ml की पैकिंग में आपको मिल जाती है। और इसकी कंपनी की बात करें तो यह तुलिसन कंपनी की बनाई हुई सिरप है। अगर हम बात करें कासमधु में क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, क्या कॉम्बिनेशन से मिलकर बना हो, तो जैसे कि इसमें यष्टि मधु, काईफाल, वसाका, बनापसा, मोथा, पान के पत्ते, सौंफ, पिपली, मुलेठी, कपूर जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मिलकर बने हुए हैं, जो कि खांसी की प्रॉब्लम, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए काफ़ी यूज़फुल है। अगर हम बात करें कासमधु सिरप को आप किस पर्पज़ में यूज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी यूज़फुल है। जैसे कि हमने पहले बात कर चुके हैं, जो कि ब्रोंकाइटिस की खांसी हो या सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो या बलगम वाली खांसी या खांसी जुकाम हो रहा हो, उन सभी प्रॉब्लम में काफ़ी यूज़फुल है। इसके अलावा यह लंग्स की कंजेशन को दूर करने के लिए काफ़ी यूज़फुल है, जैसे कि सांस लेने में दिक्कत होना खांसी की वजह से, या खांसी की वजह से वॉमिटिंग होना, इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी प्रॉब्लम में काफ़ी यूज़फुल है। अगर हम बात करें डोज और इस्तेमाल के बारे में, तो आप इसे दिन में 2 बार यूज़ कर सकते हैं। 5-5 ml की पैकिंग में आप इसे ले सकते हैं। लेते वक्त आप इसे गुनगुने पानी के साथ लेते हैं, आधा कप गुनगुने पानी के साथ 5 ml डाल के लेते हैं, तो ये काफ़ी यूज़फुल होगा। और लेते वक्त आप इसे चाय की तरह सिप करके पिए, ऐसे आप इसे डायरेक्ट ना पिएँ। इस तरीके से काफ़ी यूज़फुल होगा और आपको यह काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो यही था कासमधु फ़ायदे के बारे में, इस्तेमाल के बारे में जानकारी। अगर हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, क्योंकि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मिलकर बने, इसलिए इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। तो यही था कासमधु के बारे में जानकारी और इसके फ़ायदे के बारे में। अगर आपको यह वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और आपको यह वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।